टीवी में खुशामदीद। तकरीबन 1 माह से हमारे ट्यूबवेल बंद पड़े हैं। बारिशें बहुत ज़्यादा हुई थी, मुसलसल हो रही थी। अभी आखिरी पानी हम लगाने लगे हैं अपने मूंजी की फसल को। ये भी इसलिए लगाने लगे हैं कि आगे इस ज़मीन में हमने गंदम की काश्त करनी है और उसके बतर के लिए। लाख था, इसकी वजह से बंद हो।
कैसी लगी हमारी आज की वीडियो हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अब हमें इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।